गुड आफ्टरनून दोस्त, मैं हूँ वीरेंद्र मल्ल नेपाल से। मैं आज आप लोगों के लिए एक 4006 फायर अलार्म कंट्रोल पैनल के बारे में बताने के लिए जा रहा हूँ। ये बहुत इजी पैनल है, कन्वेंशनल इजी पैनल है। आप लोगों को देखने से कन्वेंशनल इजी पैनल है, बहुत इजी है इसमें काम करने के लिए। इसमें कुछ एड्रेसेबल प्रोग्रामिंग करने के लिए ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी प्रोग्राम हुआ आता है ये पैनल में। मैं खोल के बेसिकली बताने को जा रहा हूँ नॉर्मली, तो आप लोग देखने के बाद ये इसका कवर देखो, पूरा क्या क्या किधर किधर कनेक्शन करने का है, पूरा इधर ये डायग्राम दिखाया है उसका कवर में। उसका प्लेट देखिए, NC1 है, NC2 है, NONC रिले है, 2 रिले है, ये 24 वोल्ट एक्चुअल रिले है, ये IDC1, IDC2, IDC3, IDC4 है, और इधर दूसरा IDC का कितना जोन है उतना IDC होता है, कनेक्शन कर सकता है। ये इधर ए लाइन इन, न्यूट्रल इन बोल के इधर AC पावर कनेक्शन करने का है, बैटरी का पावर कनेक्शन करने का पॉइंट देखा है। इधर दूसरा सर्किट का कनेक्शन करने का वो देखा, पॉइंट देखा है। इधर साइड में रिले है, 2 रिले है, 24 वोल्ट रिले, 2 रिले है, 24 वोल्ट का उसे सप्लाई पूरा देखेगा, पता देख लिएगा। अब इसका अंदर खोल के दिखाएगा मैं आपको। ऐसे खोलेगा तो इधर ऐसे सिस्टम, इधर सिंपल है, प्रोग्राम करने की जरूरत है। देखिए अभी सिस्टम इज नॉर्मल दिखाया इधर, सिस्टम इज नॉर्मल। ओके, फर्स्ट में जो हम लोग उधर देखा था NC1, NC2, ये NC1 है, ये NC2 है। जितना जोन साउंडर का केबल, साउंडर से आया हुआ केबल इधर कनेक्शन करने का है। 2 जोन बनाने का है। अभी NC2 में ओनली कनेक्शन है। ये रजिस्टर है, 10K का रजिस्टर होता है उसमें। और ये NC1 में, NC2 में कनेक्शन है, ये साउंडर का केबल है। NC1 खाली है और दूसरा साउंडर भी है, दूसरा जोन भी कराने का है, इधर लेके कनेक्शन कर सकता है। जो NONC रिले है इधर ही है, ये NONC रिले 2 रिले यूज किया हुआ है, 24 वोल्ट इधर हो गया। जो IDC1, 2, 3, 4 बोला था ना, उधर था ना IDC1, IDC2, IDC3, IDC4 बोल के इधर वो वाला है, वो देखिए वही वाला है। और ये IDC6, IDC7 बोलेगा तो इधर दूसरा कार्ड भी लगा सकता है हम लोग, ज़रूरत पड़ेगा तो ज़्यादा जोन होएगा तो इधर दूसरा कार्ड लगाता है, इसलिए और 6, 7, IDC6, IDC7 इधर हम लोग का ओनली IDC2 यूज कर रहा है। IDC1 और 2 IDC यूज कर रहा है, IDC1 और IDC2। IDC1 बोलेगा तो जोन 1 यूज कर रहा है, स्मोक डिटेक्टर से आया हुआ केबल यूज कर रहा है। दूसरा IDC2 यूज कर रहा है, ब्रेक ग्लास से आया हुआ केबल यूज कर रहा है। और दूसरा जोन भी यूज करने का इधर यूज कर सकता है। और जो AC सप्लाई के बारे में बोल रहा था, इधर नीचे AC सप्लाई कनेक्शन करने का है, बैटरी का केबल इधर कनेक्शन करने का है। ओके, ओके, और दूसरा उतना कुछ नहीं है। 24 वोल्ट का बैटरी है, 24 वोल्ट का बैटरी। और इधर रिले ये पैनल का 4006 पैनल का स्टाटस मेन पैनल में भी चाहिए बोल के, इसलिए हम लोग को रिले यूज कर रहा है, 2 रिले है। और ये बिल्डिंग में AC शटडाउन भी ये पैनल से चाहिए बोल रहा है, इसलिए 3 रिले हम लोग यूज करना चाहिए इसमें। पैनल में ऑलरेडी आता है ओनली 2 रिले है, इसके लिए एक्स्ट्रा एडिशनल रिले हम लोग लगाना चाहिए। A1, A2 रिले, ये वाला एडिशनल रिले है। वो एडिशनल रिले 24 वोल्ट से चालू होता है, वो एडिशनल रिले है 24 वोल्ट से ये रिले चालू होता है, तब रिले का काम करेगा। ओके, हम लोग इधर ऊपर वाला रिले यूज कर रहा है, एक है ये वाला रिले यानो में कनेक्शन है। जब ये पैनल में ट्रैवल आएगा, ये NC होता है, और ट्रैवल का उधर ट्रैवल मेन पैनल में
ये ट्रैवल शो करेगा, ये पैनल में ट्रैवल है बोल के उधर शो करेगा। ओके, दूसरा है ये एसी शट डाउन के लिए है, ये एसी शट डाउन के लिए यूज कर रहे हैं। एसी शट डाउन के लिए ये एसी शट डाउन कैसे यूज कर रहा है आप देखिए। ये ट्रांसफार्मर है, हम लोग को ये रिले काम करने के लिए 24 वोल्ट का केबल चाहिए, 24 वोल्ट चाहिए, इसलिए हम लोग ट्रांसफार्मर यूज कर रहे हैं। इधर से ट्रांसफार्मर दिया है 240 वोल्टेज, उसके बाद ट्रांसफार्मर से 24 वोल्ट ये रिले में दिया है। देखिए 24 वोल्ट में एक वोल्ट डायरेक्ट रिले का A1 A2 रिले A1 में माइनस A2 में प्लस कनेक्शन कर रहे हैं, नहीं A1 A2 रिले और इसमें A1 में माइनस A2 में प्लस कनेक्शन करना, प्लस हम लोग डायरेक्ट इधर कनेक्शन किया है। देखिए एक केबल है, एक केबल प्लस इधर डायरेक्ट A2 में कनेक्शन किया है। ये ट्रांसफार्मर का माइनस केबल इनडायरेक्ट माइनस केबल हम लोग को रिले थ्रू कनेक्शन किया है। ये इधर से सीधा गया इधर ऊपर वाला रिले में, ये रिले में कनेक्शन किया है। अब आते हैं ब्लैक केबल से रिटर्न जाके A2 में कनेक्शन है, A2 में कनेक्शन इधर है, A2 में कनेक्शन। क्यों ऐसे किया? जब फायर आएगा तब ये रिले चालू होने का, रिले चालू हो, पहले नॉर्मल टाइम में ये कुछ भी काम नहीं करने का। जब फायर आएगा तब रिले चालू होएगा तो रिले का काम करेगा, इसलिए ये 24 वोल्ट को रिले थ्रो किया है। जब फायर आएगा तो ये रिले क्लोज होएगा, तब वोल्ट इधर रेट आके A1 A2 रिले में आ गया, तब ये रिले काम करेगा। काम करने के बाद रिले का क्या रिले इसका क्या कनेक्शन है वो सिस्टम काम करेगा। जैसा कि इधर ये देखिए 1 2 3 4 इधर 4 टर्मिनल पॉइंट है, इधर है नीचे भी है 4 टर्मिनल पॉइंट है, नीचे भी इधर नीचे भी 4 टर्मिनल पॉइंट है। ये ऊपर वाला एक और इधर अंदर नीचे वाला एक वो नॉर्मल क्लोज में होता है, रिले नॉर्मल क्लोज में होता है। नीचे वाला टर्मिनल पॉइंट और ये ऊपर वाला टर्मिनल पॉइंट जो जैसा 1 2 3 4 और इधर 5 नीचे वाला है 5 6 7 8 9 10 11 12, जैसा कि 1 और 9 इधर नीचे 9 है, 1 और 9 नॉर्मल ओपन हो गया, और 5 और 9 नॉर्मल क्लोज होता है, नहीं 1 और 9 नॉर्मल क्लोज होता है, और ये नीचे वाला 5 और ये 9 नॉर्मली ओपन होता है। हम लोग का एसी का केबल भी इधर ही कनेक्शन है। ये एसी में नॉर्मल टाइम में ये एसी चालू होना चाहिए, जब फायर आएगा तब ये एसी ऑफ होने का। अभी नॉर्मल टाइम में ये एसी नॉर्मल क्लोज में कनेक्शन है, ये देखिए नीचे 9 में और इधर 1 में ये नॉर्मली क्लोज में कनेक्शन है। क्लोज सर्किट में एसी चालू होता है, जब फायर आएगा तब ये 24 वोल्ट ये रिले में आता है, तब ये रिले काम करेगा तो वो सर्किट ओपन हो जाता है, इसलिए एसी ऑफ हो जाता है। जैसा सेम टाइम में फायर सिग्नल उधर मेन पैनल में भी देने का है, इसलिए वो फायर सिग्नल किधर कनेक्शन है नंबर 11 और इधर 7 में है, वो ओपन में नॉर्मली ओपन में है। जब फायर आएगा तब ये रिले में 24 वोल्ट आएगा, उस टाइम में ये रिले काम करेगा, और ये काम करने के बाद वो जो ओपन में है वो नॉर्मल क्लोज में हो जाता है, जो क्लोज में है वो ओपन हो जाता है, इसलिए ऐसे करके इधर इंटरफेस किया हुआ है। बाकी दूसरा और इधर नॉर्मली आप लोग इसका पैनल में कुछ प्रोग्राम ऑलरेडी प्रोग्राम आता है, रेडीमेड प्रोग्राम है ऑलरेडी, वो इधर कंपनी प्रोग्राम आता है, इसलिए ओके।